these youngsters will be raising their concerns and questions with you, to you. Okay, so I just start a little an introduction of the program. Yeah. Okay, dear friends, and our special guest, Mr. Ashish Sibi, and all the viewers, welcome to One and All. If you want to find the real competition, just look in the mirror. Playing sports teaches the values of hard work, commitment, and determination. They are very much essential for every person. Sports engagement makes the children and youngsters active and engaging. It allows them to learn about oneself and the world around. Here, the energy is positively burned to learning, satisfaction, and focus. Will Rogers has said, even if you are on the right track, you will get run over if you just sit there. In the context of Delhi, it's very confusing to decide whether children should be allowed to develop their sports skills or not. And why should the youngsters be permitted to master their physical talents? What's there to be cherished in sports and games? There are many questions and no answer, no clarity. So, sports is considered as an obstacle and diversion from life, and it's deliberated as the disobedient actions of lazy people. Yes, here in Delhi, sports is a taste that can't be chewed and swallowed, especially for the children of Malayali families. No space, no permission, no support. This obviously affects the sports practice, experiences, dedication, and expertise of children. Still, there are very few who have courageously faced all these odds to be successful. We have here with us the great goalkeeper and footballer, Mr. Anish Sibi. Ashish Sibi with us. Today is a prestigious day for the youngsters who are here to interact with a professional footballer who is playing for an elite club in the national capital, Delhi. His achievements are many and he is playing in I-League. And Mr. Ashish has proved to be a wonderful footballer with tremendous records and awards that includes best goalkeeper in amateur league, Hero Elite League Awards for 2018-19 and 2019-2020. We pray and congratulate Mr. Ashish Sibi. We welcome you for today's session on My Career, My Identity. Thank you. Benny Parati Veedum Vidyalayam YouTube channel is providing the youngsters and their parents a chance to have mind-blowing interactions with experts at this My Career, My Identity series. Subscribe the channel and join us for every Sunday's 4 p.m. sessions. One man practicing sportsmanship is far better than 100 teaching it. Today, we have this wonderful person who is practicing sportsmanship here with us to teach us and to interact with us. Also, Mr. Ashish's success paves ways for the youngsters and children to have play, games, and sports as a career. It opens ways for the children to have essential permissions and support for play and sports. And even it allows the children and youngsters to dream for sports-related life and career. That's a big boost for many. And we have youngsters from Sahibabad, St. Jude Parish, also from Kalkaji St. Joseph's Parish and their friends to interact with Mr. Ashish. Dear youngsters, Eleanor Roosevelt has said, nobody can make you feel inferior without your consent. Nobody can make you inferior without your consent, and your attitude will determine your altitude.
Best wishes to everyone. And now, over to you, Mr. Ashish. Yeah, thank you, Acha, for the beautiful welcome. Yeah, कुछ बंदे तो मेरे को मैं हिंदी में बोलूँगा, इंग्लिश तो हिंदी इंग्लिश मिक्स बोलूँगा, तो कुछ बंदे तो मेरे को जानते होंगे, शायद मेरे को पता नहीं, पर I think I know a few of them. So ये टॉपिक बहुत बड़ा है स्पोर्ट्स, और मेरे लिए भी, मैं भी जैसे तुमसे इंटरेक्ट कर रहा हूँ तो मेरे को भी बहुत अच्छा चांस है कि तुम्हें बताऊं कि क्या है, मतलब कैसे मैंने सक्सेस लिया, कैसे आई गेट टू द टॉप, हाउ आई, मैं ये बताऊंगा इसमें कि व्हाट डू द थिंग्स आई डू. आई डू स्मॉल स्मॉल थिंग्स लाइक आई विल टेल यू सम स्मॉल थिंग्स विच आई डू इन माई डेली लाइफ. एंड कि हमें पता है मलयाली कम्युनिटी में कैसा होता है, हमारे मतलब पेरिश में क्या था, कैसा होता है स्पोर्ट्स का, तो अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा, उससे तुम्हें कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा, उससे पॉजिटिविटी आएगी तुम्हें. तो मैं अपने बारे में बताना चाहूँगा पहले तो कि आई विल स्टार्ट विद लाइक फ्रॉम माई स्कूलिंग करियर. अब सबको पता है जब हम स्कूल जाते हैं तो स्कूल में तो एक ही चीज़ है, पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, कोई स्पोर्ट्स नहीं, कोई गेम नहीं. आई एम अ पास आउट फ्रॉम सेंट फ्रांसिस डी सेल्स. तो जब मैंने ज्वाइन किया था स्कूल, मैंने बहुत टाइम पहले से ज्वाइन किया था स्कूल. सो फ्रॉम मतलब स्कूल जब से स्टार्ट हुआ तब से मैंने ज्वाइन किया था स्कूल. So I studied till 11th in my school. So when I was at the age of 16, 15, when I was in my 8th or 7th class. So first, हम तो पता ही है हमें क्या, हमारा tradition क्या होता है दिल्ली का, cricket खेलो भाई, cricket खेलो बस, football तो कोई जानता ही नहीं है, cricket है famous. तो मैं भी पहले वैसे ही था, चलो भाई cricket खेलेंगे ये वो, फुटबॉल का कोई अता पता ही नहीं था कि फुटबॉल है या नहीं है. तो जब मैं 7th-8th class में था तो स्कूल टीम के ट्रायल्स थे ऐसे फुटबॉल के, तो स्कूल में भी मैं क्रिकेट तो खेलता नहीं था, बस इंजॉय करता था देख के, हाँ भाई खेल रहे हैं लड़के, खेल रहे हैं, मज़ा आ रहा है देखने में, खेलता तो मैं भी नहीं था. तो मैंने सोचा कि चलो यार फुटबॉल ही खेलते हैं एक बार, ट्राई करके देखते हैं, बॉल तो मज़ा आ रहा है मारने में, किक मारेंगे, वो तो बच्चे हैं बॉल के पीछे भागते रहते हैं. मैंने भी यही सोचा, इंटरेस्ट तो आएगा, मैंने भी सोचा चलो फुटबॉल खेलते हैं. तो 7th-8th में ट्रायल्स आया कि स्कूल सिलेक्शन के लिए, तो मैंने सोचा चलो ट्रायल दे के देखते हैं, क्या पता कुछ हो जाए. तब तो मेरे को आता भी नहीं था कुछ, और स्कूल में भी ऐसे ही बच्चे थे जो, स्कूल टीम भी कहाँ अच्छी बनती थी, मतलब जीतना है हमें, मेन है जीतना, बाकी तुम कुछ भी करो, कैसा भी खेलो, कुछ भी करो, बस जीतना है. अपने उसको तो पता ही होता है, अपने क्या बोलते हैं, जो भी अपना चीफ स्पोर्ट्स होता है, जो भी अपना कोच होता है, वो तो एक ही चीज़ बोलता है, जाओ भाई खेलो और जीत के आओ. तो यही था हमारा मोटिव उस टाइम पे, ऐसा कुछ नहीं था कि प्रोफेशनल बनना है, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं, बस खेलो. तो वही मैंने सोचा, तब था मैं मिडफील्डर, मैंने स्टार्ट किया मिडफील्ड से, मेरे को लगा मिडफील्ड अच्छी पोजीशन है, चलो वो खेलते हैं, मिडफील्डर बनते हैं. पहले खेल रहा तो स्कूल टीम का सिलेक्शन हुआ अगले दिन. तो ये था कि बस बॉल गोल के अंदर मारनी है, हाफ लाइन से गोल में मारनी है डायरेक्ट, बस किक करना है. तो ये तो मेरे को इजी लगा, वैसे भी मारते हैं हम ठुड्डा ऐसे, अंगूठों से मारते हैं ऐसे, पहले तो बचपन में यही होता था. मैं सोचा चलो ऐसे ही मारते हैं, तो हम सब ने तो गोल में मार दिया, चलो सिलेक्शन मिल गया टीम में. उस दिन ऐसी खुशी हुई, वाह भाई स्कूल टीम में सेलेक्ट हो गया, अब खेलूंगा नेशनल इंटरजोनल, अब खेलूंगा. तो मैंने सोचा कि मिडफील्ड है अच्छी पोजीशन, फिर हम गए इंटरजोनल्स खेलने. इंटरजोनल जैसे खेलने गए तो आई वाज प्लेइंग एज अ मिडफील्डर, सो आई परफॉर्म वेल बट नॉट मच, मतलब एवरेज, इससे ज़्यादा नहीं. तो फिर
उसके बाद फिर जब हम उसमें आए थे, हम पोजीशन हमारी थर्ड थर्ड और सेकंड, वी केम थर्ड और सेकंड। सो आई थॉट या आई वुड हैव परफॉर्म गुड, बट एवरेज परफॉर्म किया मैंने। और उसके बाद फिर जब क्या बोलते हैं, हम दूसरे इंटरजोनल्स के लिए गए, तब हम वहाँ पे डिस्क्वालीफाई हो गए थे कुछ रीजन से। तो उसमें भी मैं खेला था, पर आई डिड नॉट डू गुड। सो व्हेन आई केम बैक स्कूल, एवरीबडी वाज सेइंग हाँ ठीक खेला भाई, सही है, यही चलता है, ठीक है, बढ़िया है। मैंने भी कहा चलो बढ़िया है। फिर आई सॉ गोलकीपर इन माई गोलकीपर मैंने देखा, अपना जो स्कूल टीम का गोलकीपर है, मैं उसका नाम लेना नहीं चाहूंगा, अपना गोलकीपर है स्कूल का, तो मैंने उसको देखा, मेरे को लगा भाई ये पोजीशन है तगड़ी, ग्लव्स पहन रखे हैं लड़के ने, भाई डाइव वाइव मार रहा है, वाह भाई ये तो सेव वेव कर रहा है, इसमें मजा आएगा उछल कूद में जरा। तो मैंने सोचा चलो ये ट्राई कर लेते हैं एक बारी। तब हमने ले लिए गोलकीपर वाले ग्लव्स सस्ते से, तो फिर गोलकीपर वाले ग्लव लिए, मैंने सोचा चलो यार गोलकीपर करेंगे, तब तो मेरे को आता नहीं था। तो कोच ने बोला ले भाई बॉल उछाल दी ऊपर, और कहा चल डाइव मार सेव कर इसको। मैंने कहा सर गिरूंगा कैसे, लग जाएगी। तो वो कह रहा नहीं यार गोलकीपर तो यही होता है। तब मेरे को लगा यार सही बात है, डाइव वाइव तो मारना ही पड़ेगा, तो सीखना ही पड़ेगा। फिर मैंने काफी मतलब सेशंस लिए, जैसे वो कह रहा है पहले ऐसी कूद बिना बॉल के कूदा, थोड़ा वो आया कॉन्फिडेंस, फिर बॉल मारी तो ऐसे ऐसे कॉन्फिडेंस आया थोड़ा बहुत। तो फिर मुझे अच्छा लगा कि मैं हाँ गोलकीपर, मेरे को एक मन में था कि आई वॉन्ट टू सेव माई टीम, आई डोंट वॉन्ट टू स्कोर फॉर माई टीम, आई वॉन्ट टू सेव द टीम। तो मुझे ये बेस्ट लगा पोजिशन, तो आई थॉट या बेस्ट है पोजिशन ये, तो लेट मी ट्राई वंस। तो मैंने ट्राई किया, पर मेरे को फर्स्ट टाइम चांस नहीं मिला टीम में, आई वॉज आउट ऑफ द टीम, सब्स्टिट्यूट बेंच पे था, चांस नहीं मिला मेरे को फर्स्ट ईयर। फिर जब 9th 10th में आया, आई ज्वाइंट ऑल द ट्रेनिंग्स इन माई स्कूल, आई केम अर्ली इन द मॉर्निंग, प्रैक्टिस्ड, मैंने बहुत प्रैक्टिस की सुबह, मेरा एक गोलकीपर था उसके साथ ट्रेनिंग की, बहुत ट्रेनिंग की। और उसके बाद मेरे को 11th में चांस मिला गोलकीपर का, इन 10th आई गॉट अ चांस टू प्ले फॉर माई टीम एज अ गोलकीपर। वहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई एज अ गोलकीपर, एंड उस टाइम मेरे को लगा हाँ इफ आई कैन परस्यू दिस फील्ड, सो वाई कैन नॉट बी आई वे प्रोफेशनल फुटबॉलर भी बन सकता हूँ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, बस वी हैव टू पुट इन द हार्ड वर्क। हार्ड वर्क तो देखो करना ही पड़ेगा। और जैसे हम जैसे हमारे ये हैं, जैसे दिल्ली का है, जैसे हमारे क्रिश्चियन माइनॉरिटी, जैसे मलयाली लोग हैं, अब तुम्हारे घर पे भी मेरे को पता है एक ही चीज चलती होगी, भाई बॉल लेके निकला तो पड़ेगा तेरे, पढ़ाई कर चुपचाप बैठ के। ये है कि देयर सपोर्ट नहीं है, सपोर्ट नहीं है घर वालों से। और जैसे मेरे को ये लगता है कि हमें पेरिस में, जैसे जैसे पेरिस है हमारे अलग अलग, जैसे आई एम फ्रॉम निर्मल हृदय चर्च टागोर गार्डन, तो जो हमारे पेरिसेज हैं, तो हमें लगता है कि हमें और डेवलप करना है फुटबॉल को, जैसे फुटबॉल नहीं और स्पोर्ट्स, बिकॉज स्पोर्ट्स कैन, ये नहीं है कि हम प्रोफेशनल फुटबॉलर बनेंगे, देयर इज नो गारंटी, इफ समवन पुट्स द हार्ड वर्क ही कैन बी, बट इफ वी डोंट बिकम अ प्रोफेशनल फुटबॉलर, वी हैव सो मच इन दैट करियर, वी हैव सो मच टू लर्न फ्रॉम दैट करियर, वी कैन बिकम अ स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट, बन सकते हैं वीडियो एनालिस्ट, और हम बन सकते हैं स्पोर्ट्स फिजियो, वी कैन बी अ स्पोर्ट्स टीचर, बहुत सारे ऑप्शन है स्पोर्ट्स में। ये नहीं है कि इफ वी डोंट बिकम अ प्रोफेशनल फुटबॉलर वी बैक इट अप, क्योंकि देयर इज लर्निंग इन जो स्पोर्ट्स में सीखने को मिलता है वो कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि स्पोर्ट्स टीचेस अस डिसिप्लिन, इट टीचेस अस हार्डवर्क, इट टीचेस अस मेंटल टफनेस, और वो इतना कुछ सिखाता है जो हम पढ़ाई में भी नहीं सीख पाते। बहुत ज्यादा मुश्किल है स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स मतलब ऐसा है कि यू कैन नॉट गेट इन टू दैट इफ यू डोंट पुट द हार्ड वर्क, अगर तुम हार्ड वर्क नहीं करोगे वी कैन नॉट गेट इन टू दैट, बिकॉज इट रीड्स हार्ड वर्क, पेशेंस मेन है, पेशेंस, बिकॉज जैसे मेरे को चांस नहीं मिला, अब देख लो एग्जाम्पल ले लो, मेरे को चांस नहीं मिला तो आई विल रिग्रेट
मैं तो गाली दूंगा भाई कोच को, भाई मेरे को क्यों नहीं खिला रहा, मैं तो हूं अच्छा, मैं क्यों नहीं खेल रहा, वो क्यों खेल रहा है। तो इसमें आता है पेशेंस, जो हमारे स्कूल में, हमें स्कूल में भी सीखने को नहीं मिलता ये सब, ये सब हमें स्पोर्ट्स में सीखने को मिलता है। पेशेंस, हार्डवर्क, कीप पेशेंट, रहो, अपना टाइम आएगा, ये तो सबको ही पता है कि टाइम विल कम। जैसे अगर चांस नहीं मिला तो वर्क और अपने आप को इम्प्रूव करो, बिकॉज एवरी डे इज अ चांस टू इम्प्रूव योर सेल्फ, एवरी डे इज अ चांस टू बी बेस्ट ऑफ योर सेल्फ। सो वही है कि अपने आप को हर दिन इम्प्रूव करते रहो। और जो मैं कहता हूँ कि सपोर्ट नहीं मिल रहा, जैसे घर से सपोर्ट नहीं मिल रहा फुटबॉल के लिए, ये है कि यू हैव टू कन्विंस योर पेरेंट्स। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू आइडेंटिफाई योर टैलेंट, इफ यू हैव दैट टैलेंट यू कैन कन्विंस योर पेरेंट्स। ये नहीं है कि तुम्हारे पेरेंट्स मना ही कर देंगे, अरे भाई नहीं नहीं खेलना तेरे को फुटबॉल, ऐसा तो नहीं है। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू आइडेंटिफाई द टैलेंट दैट यू हैव द करेज टू प्ले फुटबॉल, यू हैव द करेज टू परस्यू दैट ड्रीम। सो यू हैव टू बी मेंटली टफ। ये नहीं है कि अब तुमने फुटबॉल में चूज कर लिया, फुटबॉल एज अ करियर चूज कर लिया, सो इट्स नॉट दैट कि 2 दिन खेला भाई फुटबॉल, अरे यार पैर छिल गया भाई, अब नहीं, अब तो हो गया भाई, चलो वापस पैक करो और बैठ जाओ घर पे। इट्स नॉट द पॉइंट। देखो डिफिकल्ट रोड ऑफन लीड्स टू ब्यूटिफुल डेस्टिनेशन, ये तो पता ही है, क्योंकि जिस रास्ते, जो रास्ता तुम सबसे मुश्किल लोगे वही तुम्हें आगे पहुंचाएगा। अब देर कैन बी इंजरीज, ऐसा किसी को ना हो कि फुटबॉल से किसी को इंजरी हो, पर लेट्स अज्यूम दैट इफ यू प्ले फुटबॉल यू हैव गॉट इंजर्ड, सो द होल करियर यू, तुमने जो ड्रीम सोचा था, तुमने जो करियर परस्यू करने का सोचा था, इट विल ऑल बी अ वेस्ट। सो इसलिए पढ़ाई भी साथ करना जरूरी है कि इट्स इम्पॉर्टेंट टू स्टडी विथ फुटबॉल, बिकॉज वी कैन नॉट से एनीथिंग, टाइम इज टाइम, टाइम का कोई कुछ नहीं कह सकता, क्या पता कोई आगे निकल गया। सो यही है कि वी हैव टू स्टडी। सो ये है कि ऑलवेज बी, मतलब फुटबॉल में अगर तुम जा रहे हो तो पहले तो अपने आप को पता करो कि तुम हाँ खेल सकते हो नहीं खेल सकते, आइडेंटिफाई योर सेल्फ दैट यू कैन प्ले ऑन हाई लेवल और यू वॉन्ट टू परस्यू फुटबॉल प्रोफेशन एज अ फुटबॉल। सो आइडेंटिफाई करो अपने आप को एंड उसके बाद अपने पेरेंट्स को कन्विंस करो कि आई विल बी एबल टू डू इट, अदरवाइज यू हैव मेनी मोर ऑप्शंस फ्रॉम स्पोर्ट्स लाइक फिजियो और फिजियोथेरेपिस्ट, स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपी, स्पोर्ट जर्नलिस्ट, यू कैन ज्वाइन इन अ क्लब वेयर यू कैन गेट मोर चांसेस, यू कैन गो आउट ऑफ इंडिया, यू हैव मोर चांसेस। तो ये नहीं है कि पेरेंट्स तुम्हारे मना करेंगे, मेरे को देख लो, मेरे पेरेंट्स ने इतना मना किया है कि नहीं यार फुटबॉल से नहीं हो सकता कुछ, नथिंग इज पॉसिबल फ्रॉम फुटबॉल, बट मैंने बिलीव किया एवरीथिंग इज पॉसिबल फ्रॉम फुटबॉल, माय फूड, माय शेल्टर एंड माय एवरीथिंग इज फुटबॉल नाउ, इट हैज गिवन मी एवरीथिंग। बिकॉज अभी तुम मेहनत करोगे फुटबॉल में, बिकॉज इंडिया इज ग्रोइंग एज अ फुटबॉल कैपिटल, सो अगर मेहनत करोगे फुटबॉल में तो आई थिंक इट्स नॉट इम्पॉसिबल। ये है कि इम्पॉसिबल नहीं है, और ये है कि चर्च की तरफ से और मिलना चाहिए सपोर्ट, जैसे मेरे को लगता है कि पेरिस में कि फुटबॉल जैसा स्पोर्ट्स इवेंट, फुटबॉल नहीं मतलब और भी स्पोर्ट्स होने चाहिए, जैसे वी शुड हैव आई मीन स्पोर्ट्स इवेंट like football tournaments where we can show our talents, जहाँ हम खेल के दिखा सकते हैं कि हाँ हम भी कर सकते हैं। तुम्हें एक अच्छा फुटबॉल क्लब ज्वाइन करना पड़ेगा, तभी मतलब आगे बढ़ पाओगे, यू विल हैव अ, तुम्हें एक स्टेप मिलेगा आगे बढ़ने का।
आई थिंक यही है कि हमारे मलयाली कल्चर में तो यही है कि सपोर्ट नहीं मिल पाता हमें, तो वही मैं कहता हूँ कि सपोर्ट तो देखो पेरेंट्स तो कभी मना नहीं करेंगे हमें, पेरेंट्स अभी कभी मना नहीं करेंगे कि मत जाओ खेलने, बट उन्हें लगता है कि यार फुटबॉल से नहीं कर सकते तुम कुछ, क्योंकि फुटबॉल से उनको उन्होंने वो देखा नहीं है. दे हैव कम फ्रॉम अ ओल्ड एज, दे हैव कम फ्रॉम अ ओल्ड ट्रेडिशन, सो दे हैव अ मेंटालिटी लाइक टू स्टडी, अंडरस्टैंड, एंड दे डोंट हैव अ मेंटालिटी टू, दे डोंट थिंक दैट फुटबॉल विल ब्रिंग यू एवरीथिंग. सो आई थिंक दैट पेरेंट्स तो ऐसा नहीं है कि नहीं मानेंगे, क्योंकि मेरे पेरेंट्स भी मान गए थे एक टाइम पे जाके कि आई विल बी एबल टू डू. सो आई थिंक यही है कि डोंट स्टॉप अंटिल यू आर प्राउड दैट यू हैव टू कीप वर्किंग. आई एम जस्ट सेइंग दिस मच, लाइक यही है कि मेरी जर्नी भी बहुत टफ थी फुटबॉल में, बट when you know how hard is it, then you do good, then you perform better. So yahi hai jo hai mereko bolna tha. So if you have any questions you can ask me. Right. Hi Ashish, my name is Abel. I have also played a lot of domestic football here as well. I used to play for Sunday Club Ashram and then I shifted to Phoenix FC, but obviously couldn't make it to the next level. Gharwalo, obviously, like you said, gharwalo ne pressurized kara to focus into studies and I quit. Now, starting off on a very light note, I think ek easy question aapke liye rahega ki who is your favorite player, a player who you look up to, and also an added question, why did you choose football specifically as a career? डेली लाइफ मैं ये फॉलो करता हूँ. और मेरा प्रोफेशनल फुटबॉलर आई लाइक मेसी ऑब्वियसली, और वो है कि मेरा बेस्ट गोलकीपर इन प्रीमियर लीग ही इज डेविड डेहिया, हु इज द गोलकीपर ऑफ मैनचेस्टर यूनाइटेड. आई लाइक हिम वेरी मच, ही हैड अ लॉट ऑफ अप्स एंड डाउन्स, बट ये है मैं उसको देख के फॉलो करता हूँ. ये है कि अब मेरा जर्नी तो बहुत मुश्किल था फुटबॉल में आना, क्योंकि मैंने बहुत मुश्किल से अपने पेरेंट्स को मनाया कि मैं कर सकता हूँ प्रोफेशनल फुटबॉल में, मैं जा सकता हूँ. हाँ पढ़ाई भी जरूरी है, बट आई वुड गेट इनटू फुटबॉल, मेरे को इतना विश्वास था कि आई वुड गेट इनटू फुटबॉल. एंड कि ये है कि मैंने स्टार्ट किया था यंग एज से, एट्थ क्लास या सेवन्थ क्लास से मैंने स्टार्ट किया था. सो मुझे था कि मैं परस्यू कर सकता हूँ ये ड्रीम, बिकॉज नथिंग इज इम्पॉसिबल इफ यू ट्राई ट्राई ट्राई. फेल तो होना ही है, फेलियर तो है, फेलियर सबके लाइफ में, फेलियर तो सबके लाइफ में. इफ यू फेल देन ओनली वी लर्न द बेस्ट. फेलियर ही हमें सिखाती है कि हमने क्या गलत किया, उसमें क्या इम्प्रूव कर सकते हैं हम. तो वही है कि आई नो देर आर मैनी क्लब्स इन दिल्ली, जैसे हमारा है सुदेव एफ सी प्लेइंग आई लीग, सो और भी क्लब्स हैं गढ़वाल एफ सी, many more clubs, तो उसमें join कर सकते हो if you have the will to play. जैसे start from a small club, small club से start करो, let your journey be a small. जब small club से start करोगे you learn the basics, you learn the aspects of football, और जैसे ही तुम basics सीख जाओगे then you begin to appear, सबके eyesight में आने लग जाओगे तुम, तुम्हें सब देखने लग जाएंगे. तो यू विल गेट, तुम अच्छा खेलोगे तुम्हारे पास अपना भी चांस आएगा, तुम्हें बंदे बुलाएंगे, पीपल विल कॉल यू फ्रॉम मेनी बिग क्लब्स. तो यही है, लाइक आई अंडरस्टैंड द वैल्यू ऑफ फुटबॉल फ्रॉम अ वेरी यंग एज. थैंक यू फॉर द क्वेश्चन.
Yeah, any other questions? Hi, Ashish. My name is Nitin Joseph. Yeah, I'm a resident of Sharma Garden, member of St. Jude Parish, Sahibabad. Yeah. And my question is, we don't see Indian teams making it to the football at a higher level, especially in FIFA and all. And seeing you as an example, we all know that there are no lacking motivation or discipline or hard work they put in. Then why don't we see them in higher levels? What's your opinion? Yeah, India में तो India का तो पता ही है. India में ऐसी है कि football बहुत it's very low. सब यहाँ पे cricket को वो देते हैं. Cricket को ज़्यादा वो देते हैं. ज़्यादा cricket चलेगा हर जगह. पर अभी Indian football grow होने लग गया है. It's growing. Yeah, it's growing slowly. So अच्छा टाइम है. Let's wait. Yeah. अच्छा टाइम है कि प्रूव करने के लिए. जैसे सुनील छेत्री को देख लो. He's on the top man. He's so hard working. Top man. Yeah. He's so good. जैसे it's all because of his hard work. Truly. He is a pass out from Mamta Modern yeah. School, Vikaspuri. So he's a pass out from there. तो देख लो कहाँ से पास आउट हुआ है अपने स्कूल से. किसको लगा था he will be on the top? किसी ने तो expect ही नहीं किया he will get on the top. स्कूल से स्टार्ट किया लौंडे ने. अब पता नहीं हमें भाई कि क्या पता वो जा सकता टॉप. बट मेजर स्ट्राइकर इंडियन फुटबॉल वो है अभी इस टाइम पे. तो यही है. हाँ तो यही है कि अपना ड्रीम परस्यू करो. खेलते रहो. Your time will come. Everybody's time will come. Everybody will get a chance to prove himself. So when the day comes, you have to prove yourself. Yeah. And every day is the chance to prove. Every day is the chance to get best. Like improve every day. So Indian football भी यही है कि अभी बहुत grow कर रहा है. I appreciate that Indian football is growing much. So in many more coming years, I think Indian football will be top or options होंगे हमारे Indian football के पास because they are बहुत वो कर रहे हैं. They are giving everybody a chance. Yeah, they are giving every chance to youngsters. Yeah, they are giving chance to youngsters like grassroots level, like small children. They are giving chance to them and बहुत सारे लोग हैं जो बाहर भी खेल के आए हैं. सुनील छेत्री, गुरप्रीत सिंह संधु, दे ऑल प्लेड आउट फ्रॉम आउट ऑफ इंडिया. तो वही है कि इफ यू प्ले द बेस्ट यू आर द बेस्ट फॉर देम एंड यू विल गेट ऑल द चांसेस. तो यही है कि फुटबॉल इज ग्रोइंग और फुटबॉल इज ग्रोइंग या आगे या आगे इयर्स में जाके लेट्स वेट. ओके मैन, थैंक यू. ओके वेलकम. Yeah, wish you all the luck. Yeah, thank you. So hi Ashish, my name is Tenson and my question is that what age did you identify that you have the talent to be a good football player, and according to you what should be an individual do to evolve his or her skills to be a professional football player? Yeah, ye acha question hai. Abhi jaise मैंने अपने आप को कब रिकॉग्नाइज किया कि मैं प्रोफेशनल फुटबॉलर बन सकता हूँ, ये था जब आई वॉज इन नॉट 8th क्लास, नॉट 9th क्लास. आई स्टार्टेड एज अ फुटबॉलर इन शास्त्री एफसी. आई वेंट टू अ क्लब शास्त्री एफसी विच इज इन द्वारका. आई स्टार्टेड फ्रॉम देयर. पहले तो मैं वहाँ गोलकीपर की ट्रेनिंग करता था. मैंने सोचा हाँ चलो यार यहाँ ट्रेनिंग करता हूँ. सो देयर वॉज अ कोच नेम निखिल सर, ही टॉट मी द बेसिक्स ऑफ गोल कीपिंग. उन्होंने स्टार्ट करवाया मेरे को गोलकीपर ऐसे डाइविंग वाइविंग ये सब स्टार्ट कराया उन्होंने. सो फ्रॉम देयर आई अंडरस्टूड दैट या आई थिंक आई कैन गेट टू द टॉप लेवल. ऐसा नहीं था कि मेरे को लगा कि मैं पहली प्रोफेशनल बन जाऊंगा. ऐसा नहीं था कि मेरे पहले मैंने सोचा आई हैव टू टेक लिटिल स्टेप्स. छोटे स्टेप्स लेने पड़ेंगे टू सक्सेस. छोटे छोटे स्टेप्स जैसे छोटी बेसिक्स. आई वॉन्ट टू इम्प्रूव. जैसे बेसिक्स इम्प्रूव करना है ये वो. ऐसा नहीं है कि मैं डायरेक्ट पहुंच जाऊंगा प्रोफेशनल में. तो मेरे को लगा शास्त्री एफसी से कि या आई कैन परस्यू दिस
परस्यू दिस ड्रीम. सो मैंने अपने पेरेंट्स को मनाया, मम्मी हम कर सकते हैं, ये कोई दिक्कत नहीं है, जा सकते हैं, ऐसे बहुत बोला मैंने मम्मी पापा को. पर दे वे आर ऑलवेज सेइंग दैट नहीं यार नहीं, आई डोंट थिंक दैट यू वुड बी एबल टू मेक इट. बट बाद में जाके जब उनको भी रियलाइज हुआ कि या हिज ड्रीम इज टू परस्यू दिस करियर, सो व्हाई वुड दे स्टॉप मी. So they thought that yeah they would give me a platform. So my mom and dad always from that moment they always supported me to go play in leagues, go and appear in the tournaments. बहुत support किया उसके बाद कि हाँ तू कर सकता है ऐसे बोल के. मतलब they also उन्होंने भी सोचा है कि हाँ अगर वो अगर उसका interest उसमें है football में तो उन्होंने सोचा कि हाँ फिर तो let him go. Let's see. और ऐसा है कि individual, if you want to become a professional footballer, we need to be in a professional way. We need to have a professional thinking. और जब मैंने मेरे को शास्त्री एफसी से एक टूर्नामेंट आया था इन सुदेवा एफसी, शास्त्री एफसी से हमें सेलेक्ट किया सम बॉयज को गोल एंड आई वॉज सेलेक्टेड एज अ गोल कीपर. सो उन्होंने कहा सुदेवा एफसी में एक टूर्नामेंट हो रहा है so we have to play that. So I came to Sudeva FC that time with team. I was in Shastri FC and I saw the residential. मैंने देखा वो residential है इधर तो दिल्ली में, ऐसा मैंने तो कभी देखा नहीं. बढ़िया है ये तो. मैंने देखा residential है, ground भी अच्छा था. So I thought it would be a good chance. तो मैं tournament खेला. We हम Sudeva FC से ही हारे. We lost 3-1 that day in Sudeva FC. So I went home. मैंने कहा मम्मी, मैंने मम्मी डैड को बताया ये सुदेवा एफ सी है, रेसिडेंशियल है, मेरे को वहाँ जाने दो. आई वॉन्ट टू गो देर, आई वॉन्ट टू स्टे इन द, आई वॉन्ट टू स्टे इन दैट एनवायरमेंट, आई वॉन्ट टू स्टे इन फुटबॉल एंड फुटबॉल एनवायरमेंट में मेरे को रहना है. तो मम्मी कहने लगी अब भाई पागल ले गया यार, घर से बाहर तू कैसे जाएगा, घर से बाहर कोई जा सकता है क्या. तो मम्मी मम्मी पापा को छोड़ के भाई फुटबॉल वालों के साथ ऐसे हॉस्टल में रहना सही नहीं है भाई. तो मैंने कहा नो नो, इफ यू वांट टू अचीव समथिंग यू हैव टू सैक्रिफाइस समथिंग. तो मैंने ये बोला कि नहीं मैं कर सकता हूँ, मेरे को हॉस्टल जाना है, मेरे को है कि मैं कर सकता हूँ, आई नो आई कैन डू इट. कुछ टाइम बाद में क्या पता आगे बढ़ जाऊँ टॉप लेवल में. तो आई थॉट कि आई वॉन्ट टू गो. Oh, sorry, it was an interruption. Sorry. No, it's fine, it's fine. So, मैंने सोचा कि I can be into the top level. So, उसके बाद फिर मेरे मम्मी आए, मम्मी पापा आए सुदेवा में. फिर वो कहने लगे, फिर मैंने कहा मम्मी चलो यार एक बार सुदेवा चलो, मैनेजमेंट से बात करते हैं, I want to be there. तो ऐसे बोलने लग गए. तो मम्मी पापा ने बोला, मम्मी और पापा बोलने लगे अरे यार नहीं जाना सुदेव देवा, यहाँ क्लब में खेल, खुश हो जा शास्त्री एफसी में. मैंने कहा नहीं नहीं आगे खेलना है मेरे को. तो उसके बाद फिर मम्मी पापा मेरे पापा ने, मैंने पापा को बोला एक बार ही ले चलो सुदेवा, आई वॉन्ट टू गो. तो फिर पापा आए मेरे साथ एक दिन सिविल लाइन्स में, सुदेवा रेसिडेंशियल. तो जब मैं आया तो मैंने देखा यहाँ बहुत अच्छा एनवायरनमेंट था. तब रूम्स जैसे रूम्स वगैरह बहुत वो थे नॉट सो गुड. सो मैंने देखा यार ये तो रहने का तो बहुत मुश्किल है, यहाँ पे नहीं हो पाएगा, बहुत मुश्किल है. सो पर मैंने सोचा नहीं यार एडजस्ट करना पड़ेगा. तो फिर वही आई थॉट दैट ठीक है एडजस्ट कर लेंगे, कुछ तो सैक्रिफाइस करना ही है तो कर लेंगे, कोई नहीं कुछ साल की बात है, मतलब करेंगे प्रोग्रेस. तो यही सोचा. और फिर प्रोफेशनल बनने के लिए तो मैंने सोचा, मैंने यही आके सोचा. द मैनेजर आस्क्ड मी अ क्वेश्चन व्हेन आई केम हियर. मैनेजर ने मेरे से पूछा डू यू वांट टू प्ले प्रोफेशनल फुटबॉल और डू यू वांट टू प्ले फॉर आवर टीम, लाइक डू यू वांट टू ट्रेन ऑन मंडे वेडनेसडे थर्सडे, ऐसे भी प्रोग्राम होता था यहाँ पे.
तो मेरा पहला शब्द ये था आई वॉन्ट टू बिकम प्रोफेशनल फुटबॉलर. तो वो मेरे को बताने लग गया इफ यू वॉन्ट टू बी प्रोफेशनल फुटबॉलर यू हैव टू स्टे इन द हॉस्टल, यहाँ रहना है तुम्हें, यही खाना है, यही ऐसे ये सब. तो मैंने कहा या आई विल डू. फिर मैंने अपने पापा की तरफ देखा, अरे भाई क्या बोल रहा है, क्या हुआ, प्रोफेशनल फुटबॉलर नहीं, मंडे ट्यूजडे वेनसडे आइए और करके जाइए ट्रेनिंग. तो मैंने कहा नहीं यार मेरे को प्रोफेशनल फुटबॉलर. तो ही ऑल्सो स्टार्टेड लाफिंग मैनेजर, वो बोलने लग गया अबे यू कैन डिस्कस लेटर एंड टेल मी. फिर मैं अपने पापा से घर पे लड़ा, पापा पता है आपको हॉस्टल में रहना है मुझे. तो फिर उसके बाद फिर मेरे पापा मम्मी ने बोला ओके लेट्स ट्राई दिस ईयर. सो आई केम हियर. तो उन्होंने कहा एक ट्रायल देना पड़ेगा, एक दिन तेरे को रहना पड़ेगा हॉस्टल में और तेरे को एक ट्रायल देना पड़ेगा. सो आई अराइव्ड एट द हॉस्टल एट 4 PM, ट्रेनिंग 5 बजे थी. तब मेरे को तो आती थी बेसिक्स ऑफ गोल कीपिंग, मतलब छोटा मोटा जैसे कैसे पकड़ना है बॉल, कैसे डाइव करना है, इतना आता था. ये नहीं था कि प्रोफेशनल्स के साथ खेला हुआ मैं, ऐसा कुछ नहीं था. अपने गली वाले लोंडो के साथ खेला था मैं. तो फिर मेरे को पता था क्या करना है, बस जहाँ बॉल जाएगी डाइव मारना, सेव करना, मिल जाएगा सिलेक्शन, मिल जाएगा, इतना मेरे को पता था. तो फिर यही आया मैं, 5 बजे ट्रेनिंग हुई. तो आई वॉज इन द गेम. तो एक दो मैंने अच्छे सेव किए, एक दो गोल भी खाए. अब मेरे को गुस्सा आया उस पर, पर कोई नहीं. मैंने सोचा यार मेरा फर्स्ट टाइम था प्रोफेशनल टीम के साथ, मेरे को पता नहीं. तो जब मैंने उनको देखा, आई सॉ द ग्राउंड एंड आई सॉ द बॉल्स, मैंने देखा भाई कहाँ आ गया मैं, ये तो भाई आई केम इन टू ड्रीम. मुझे लगा भाई सपनों में आ गया भाई, ये तो बॉल ऐसी अच्छी अच्छी नाइकी वाली, हमने कभी खेला नहीं ऐसी बॉल के साथ. प्लास्टिक बॉल के साथ हम खेलते रहते ग्राउंड पे, पार्क में अपने छोटे मोटे. मैंने देखा वाह भाई बॉल इतनी अच्छी, सारे प्रोफेशनल्स, वार्म अप भी प्रोफेशनल तरीके से हो रहा है, ग्राउंड इतना अच्छा, मैंने कभी ग्राउंड ऐसा नहीं देखा. आई केम हियर एंड आई टोल्ड माय पेरेंट्स दैट आई हैव टू स्टे हियर, मैं यहीं रहूंगा कुछ भी हो जाए. फिर मेरे मम्मी पापा मान ले या ओके इफ यू वॉन्ट टू परस्यू यू कैन. तो यहीं से मेरी एक जर्नी स्टार्ट हुई प्रोफेशनल फुटबॉल. ओके ओके हेलो, माय नेम इज चिंदू थॉमस, आई एम फ्रॉम सेंट जूड पैरिश साहिबाबाद. मैं भी अभी फिजिकल एजुकेशन कोर्स कर रहा हूँ. मेरे को भी स्पोर्ट्स में पहले बचपन से ही स्पोर्ट्स खेल के ही बड़ा हूँ. तो मैंने घर वालों से बोल दिया कि मेरे को भी जाना है, तो फिजिकल एजुकेशन ही ले लिया. तो मैं भी वैसे एथलीट हूँ, बास्केटबॉल खेलता हूँ, जोनल लेवल खेला हूँ, उसके बाद तो छोड़ दिया स्कूल. अच्छा. उसके तो मेरा क्वेश्चन ये है कि तुम अपना डाइट और प्रिकॉशंस क्या लेते हो अपने फिजिकली फिट रखने के लिए और इंजरी से बचने के लिए. ओ ये अच्छा क्वेश्चन. कौन से स्कूल में थे आप? वैसे मैं केरला स्कूल. ओके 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 केरला स्कूल. या तो मैं ये है कि डाइट, जब मैं व्हेन आई फर्स्ट अराइव्ड इन सुदेवा द डाइट वाज लाइक भाई दाल, दाल मिलती है हर दिन, चावल दाल रोटी, बस यही था. पहले दिन तो मेरे को बहुत अच्छा लगा, वाह घर की सब्जियों से तो अच्छा है, घर से कुछ अलग खाने को मिला. रात को चिकन था, वाह भाई चिकन, हर दिन चिकन, रात को एवरीडे चिकन, मंडे ट्यूसडे चिकन, वेनसडे थर्सडे मटन और फ्राइडे सैटरडे पनीर और फिश ऑप्शन था. मैंने कहा घर से हटके मिल रहा है कुछ, अब तो टेस्टी है, यहाँ तो मजा आएगा रहने में, बड़ा टेस्टी खाना भी है, डाइट भी अच्छा है. तो जब मैं अंडर 18 में आया यहाँ पे, आई केम इन अंडर 18, तो जब मैंने डाइट वाइट लेना शुरू किया बहुत अच्छा था, तब तो मेरे को अच्छा लगा. एंड ग्रेजुअली टाइम पास, जैसे 7 महीने हो गए, 6 महीने हो गए, भाई साहब एक ही चीज़ खा रहा हूँ, चिकन खा रहा हूँ, वही खा रहा हूँ मटन, वही खा रहा हूँ फिश. पता ही है एक ही चीज़ खाएंगे तो भाई परेशान हो जाएगा आदमी. मैं हो गया परेशान, मैंने कहा यार भाई अब कुछ चेंज कर दो, कुछ तो डाइट में चेंज करवाओ, ऐसे नहीं चलेगा. तो मैंने कहने लग गया, मैं किसको कहूँ, मैनेजमेंट को, मैंने अपने दोस्तों को बोला भाई कुछ बाहर से करते हैं ऑर्डर, नहीं खाया जा रहा मेरे से, नहीं हो पा रहा. तो फिर बोलने लग गए सारे, नहीं यार ये अब मटन फिश खाएगा तभी तो बनेगी भाई बॉडी, तभी तो आएगा भाई कुछ स्ट्रेंथ.
मैंने सोचा चलो यार चिकन तो खाना ही पड़ेगा फिर, तो मैं खाने लग गया। सो जब दिवाली की छुट्टी हुई, दिवाली क्रिसमस पे छुट्टी मिलती है हमें 1 week या 5 days ऐसे कुछ, तो आई वेंट होम, भाई घर पे भी चिकन बना दिया। मैंने कहा भाई इसको हटाओ चिकन को, आई नीड सम, मेरे को वेज वेज लाओ कुछ अच्छा सा, कुछ वेज सामान, चिकन नहीं खाना मेरे को। तो आई वाज, मैं इतना वो हो गया था चिकन से कि भाई बहुत मिल रहा है, मेरे को लगा ही नहीं था कि ऐसा कुछ होगा, चिकन मिलेगा भाई, मटन मिलेगा, मैंने कभी देखा ही नहीं था। घर पे खाया था चिकन, संडे संडे बनता है, संडे जैसे आते हैं चर्च से तब बनता है चिकन, या बन जाता है इडली सांभर, बस एक ही दिन बनता था घर पे। मैंने सोचा यार यहाँ तो हर दिन ही मिल रहा है, तो फिर तब मेरे, आई वॉज नॉट अ प्रोफेशनल, मैंने प्रोफेशनल थिंकिंग में नहीं सोचा। फिर मेरे को जैसे लोगों ने बताया, इफ़ यू वॉन्ट टू बी प्रोफेशनल तो तुम्हें प्रोफेशनल वे में रहना पड़ेगा, जैसे यू हैव टू फोकस ऑन योर डाइट, बहुत डाइट पे फोकस करना है, सो यू विल गेट इंजरी फ्री। तो व्हेन आई प्लेड इन अंडर 18, यही डाइट था, सेम डाइट तो यही थी, जैसे मॉर्निंग में हमें मिलता था मसाला डोसा, डोसा इडली ये सब मिलता है हमें मॉर्निंग में, आलू पराठा, तो वी गेट दिस डाइट। नाउ व्हेन आई एम इन द सीनियर टीम, अंडर 18 में बहुत स्ट्रगल था, अगले साल भी अंडर 18 खेला उसमें भी बहुत स्ट्रगल था। अभी जब मैं सीनियर टीम में आया, मेरे को ऐसा लगा कि मैं आई केम इन टू अ डिफरेंट वर्ल्ड, बिकॉज चेंज हो गई पूरी डाइट। मॉर्निंग में हमें मिलता है, वी गेट नाउ ओट्स, पीनट बटर, हनी, ड्राई फ्रूट्स। मैंने कहा भाई ये तो अलग ही डाइट आ गई। सो आई रियलाइज द सक्सेस से तुम्हें क्या मिलता है, इफ़ यू स्ट्रगल फॉर एनी थिंग सो यू कैन गेट द बेस्ट आउट ऑफ इट। मैंने देखा भाई डाइट इतनी अच्छी, वी गेट चिकन इन द आफ्टरनून, और चिकन इतना टेस्टी, सब बटर वटर डाल के मिलता है अब तो। तो मैंने कहा भाई अब तो भाई आई कैनॉट स्टॉप, आई हैव टू गेट ऑन द टॉप लेवल। तो इतना अच्छा डाइट, इतना अच्छा मतलब फैसिलिटी है, सो इतना अच्छा ये फैसिलिटी है, सो वी हैव टू प्रूव देम। सो मैं तो बेसिकली यही डाइट फॉलो करता हूँ, जैसे जो हमें मिलता है मॉर्निंग में ड्राई फ्रूट्स, और इन लंच वी गेट चिकन, राइस, दाल, एंड इन इवनिंग आई गेट लाइक चिकन और मटन, लाइक वी चेंज द डाइट। सो अब तो भाई चिकन में बटर डाल के मिलता है, मटन में भी बटर डाल के मिलता है, तो खाने में तो अलग ही मजा आता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है डाइट में। और इंजरी की बात जो आती है, इंजरी इज द मेन, बिकॉज़ आई डोंट प्रेफर कि किसी को भी इंजरी हो, क्योंकि इंजरी इज द सेटबैक। जैसे इंजरी हो गई तो यू हैव टू कम बैक स्ट्रॉन्गर, इंजरी हो गई तो पता ही है करियर कैसे खत्म हो सकता है, कितना तुमने स्ट्रगल किया और इंजरी हो गया और करियर खत्म, कितने बंदे हैं। तो फिर वही है कि इंजरी प्रिवेंट करना है, तो उसके लिए भी हम, हमारे पास सभी फिटनेस ट्रेनर है नर्स टीम, सो वो अलग से शेड्यूल बना के देते हैं हमें कि ये है इंजरी प्रिवेंशन का, यही करना है तुम्हें इंजरी प्रिवेंशन के लिए, यू हैव टू डू सम एक्सरसाइज। तो वही है, मैं तो अपना डाइट बता दिया, इट्स माई पर्सनल डाइट, सो मैं अपने डाइट पे कुछ स्पेंड करता हूँ, जैसे आई बाय फ्रॉम, मैं बाहर से भी लेता हूँ, I eat fish oil, जैसे it's good for your joints. Calcium की tablets भी ले सकते हो, जैसे it's good for joints के लिए अच्छा है। तो मैं यही है मेरी diet, और I take seeds like chia seeds, pumpkin seeds. तो ये seeds से भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है तुम्हारी body में, जैसे you get more stronger, तुम्हारी छोटी छोटी joints जो है वो stronger हो जाएगी। So यही है मेरी diet और यही मैं prefer करूँगा। रोल ऑफ पेरेंट्स स्पेशली इंडियन पेरेंट्स इन चूजिंग द करियर ऑफ देयर किड्स, सो व्हाट डू यू थिंक अबाउट हाउ इम्पोर्टेंट एंड हाउ सिग्निफिकेंट इट इज the support which you get from your family to pursue your career especially in sports? Yeah, देखो main तो हमारा है कि घर वालों का support होना चाहिए, तभी हम खेल पाएंगे football, वरना तो भाई भूल जाओ कि हम खेल भी पाएंगे football।
अगर घर वालों का सपोर्ट नहीं होगा, घर वाले नहीं बोलेंगे, घर वाले चाहेंगे नहीं जब फुटबॉल खेलना, भाई नहीं खेलना, कुछ बोल थोड़ी पाओगे, लड़ी पाओगे यार, नहीं नहीं खेलना है। बट मैं यही बात बोली थी पहले कि यू हैव टू आइडेंटिफाई योरसेल्फ कि इफ यू कैन प्ले एट द टॉप लेवल और नॉट। लाइक नहीं है कि नहीं बनेगा कोई प्रोफेशनल, नहीं है कि कोई कोई है पढ़ाई में अच्छा, किसी के पास वो पहले से गॉड गिफ्टेड है प्रोफेशनल फुटबॉलर, वो बन सकता है गिफ्ट टू प्ले एज अ प्रोफेशनल फुटबॉलर। तो यही है कि तुम्हें अपने आप को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि आई कैन प्ले, और कि ये बोलूंगा कि मैं पेरेंट्स को कन्विंस करना ही बहुत बड़ी बहुत मुश्किल है दिल्ली में और अपने अपने कम्युनिटी में, जैसे हमको लगता है बहुत मुश्किल है कन्विंस करना। मेरा भी ऐसा ही कुछ था, पर मैंने बोला, मैंने बार बार उन पर प्रेशर डाला कि नो आई कैन, बिकॉज वो है थोड़े, पता ही है तुम्हें, ओल्ड मेंटेलिटी के थोड़े पुराने लोग हैं, दे हैव नॉट सीन सो मच ऑफ फुटबॉल। मेरी मम्मी को तो यही नहीं पता भाई फुटबॉल क्या होता है, ये कहती है मेरी मम्मी तो 11 बंदे भागते रहते हैं बॉल के पीछे, क्या फायदा है तुम्हारा, ऐसे कहते रहते हैं मेरी मम्मी को, पर दे हैव नॉट सीन फुटबॉल। अब मॉडर्न मॉडर्न लाइफ स्टाइल में आ जाओगे तो भाई फुटबॉल ही है सबका, फुटबॉल इज, फुटबॉल इज फूड, फुटबॉल इज द शेल्टर फॉर एवरीवन। तो यही है, समझना मुश्किल है, पर आई थिंक इस जमानों में आके, इस जमाने में अब जो हम जी रहे हैं 2020 में, पेरेंट्स मान जाते हैं, बट जस्ट यू हैव टू टेल देम ट्रूली दैट यू हैव द ड्रीम, यू हैव द करेज टू परस्यू। तो यही है कि घर वालों को मनाना कोई मुश्किल नहीं है, बट इट्स गुड दैट यू हैव द फैसिलिटीज। अब फैसिलिटी भी बहुत ज़्यादा हो गई मॉडर्न फुटबॉल में, कि बहुत ज़्यादा फैसिलिटी हो गई कि अब क्लब में जाओगे, क्लब से तुम्हें सीखने को मिलेगा, क्लब से तुम्हें अपने बेसिक्स सही कर लोगे, तो उससे बहुत वो फर्क पड़ जाता है, एंड यू कैन गेट इन द टॉप लेवल। जैसे कोई क्लब ज्वाइन कर लो, यू कैन प्ले, पहले अपने, जब तक यू नो द वर्ल्ड, दुनिया कैसी होती है, दुनिया ऐसी होती है कि भाई बोलती रहेगी तुम्हारे पीछे से, अरे नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, भाई मत करो, भाई नहीं जा सकते आगे। पर जब तुम, यू अचीव इट, व्हेन यू बिकम अ प्रोफेशनल फुटबॉलर एंड यू अचीव इट, तब आते हैं लोग तुम्हारे पास, दे वुड बी द फर्स्ट वंस स्टैंडिंग देयर एंड आस्किंग अबाउट यू, हाँ भाई कैसा है, हाउ आर यू, दे वुड बी द फर्स्ट वन स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ यू, वो आएंगे तुम्हारे पास सबसे पहले, बिकॉज दे डोंट नो द स्ट्रगल, उनको ये नहीं पता कितनी मेहनत की है, कितनी स्ट्रगल किया। तो वही है कि इतना ही बोलना चाहता हूँ इसका। थैंक यू। Hi Ashish, my name is Tejas Joseph and I wanted to ask you, you know, playing for Sudeva Football Club. How do you feel playing for this club in a most prestigious tournament, the I League? Yeah, मैंने कभी सोचा ही नहीं था कि मैं I League खेलूंगा। I League देखता था, खेलने का तो भाई कभी सोचा ही नहीं, ISL भी देखते हैं हमको, ISL में सोचा थोड़ी है भाई ISL खेलेंगे। मैंने सोचा ही नहीं था कभी आई लीग खेलूंगा, बट व्हेन आई वाज इन अंडर 18 द फर्स्ट सीजन, मैंने अंडर 18 खेला, आई वाज थर्ड गोलकीपर इन दैट टीम, मेरे से और ऊपर दो गोलकीपर थे, बट दे वर वेरी गुड, मैं उनको देख के सीखता था उनका क्या अच्छा है, उनके क्या एट्रीब्यूट्स है, उनके डिसिप्लिन क्या, आउट ऑफ द फील्ड, ऑन द फील्ड, वो सब देखता था मैं। और पहला सीजन जो था मेरा, पहला सीजन मेरे को एक अपीयरेंस मिला आई लीग में, आई गॉट वन अपीयरेंस इन द आई लीग, एक मैच खेला मैं बस, और वो मैच हम जीते 8-0। उस दिन मेरे साथ क्या हुआ, उस मैच में मेरे कोच ने बोला था, आई वॉज गोलकीपर इन दैट टाइम, तो मेरे कोच ने बोला था कि जब भी तेरे पास बॉल आएगी तेरे को बीच में पास नहीं करना, यू डोंट हैव टू पास इन द बिटवीन, यू हैव टू प्ले वाइड। तो मैंने कहा ओके ओके ओके, मैंने, मेरा फ्रस्ट्रेशन भी था, मेरे को डर भी लग रहा था, भाई पहला मैच है, भाई कुछ गड़बड़ ना हो, बस मैंने इतना रखा था कि बीच में नहीं खेलनी बॉल। पर जब मेरे पास एक बार बॉल आई तो एक मैन फ्री था मेरे सामने, मेरा टीम में फ्री था, ही आस्क्ड फॉर द बॉल, मैंने कहा भाई चलो खेल देते हैं, पर मेरे यहाँ दिमाग में आ रहा कि नहीं खेलना भाई, बीच में नहीं खेलना।
But he was free. I thought, yeah, I would play and he would turn and then attack banega. मैंने खेल लिया बीच में तो एकदम से क्या हुआ जब तक उसके पास बॉल आई उसने टर्न किया तब तक ओपोनेंट ने छीन लिया बॉल ओपोनेंट ने छीन के गोल पे शॉट लिया बट इट वाज नॉट अ गोल इट वेंट अवे साइड से निकल गया कोच चिल्ला रहा बाहर से हे ऐसे चिल्लाने लग गया हे आई टोल्ड यू डोंट प्ले इन बिटवीन ऐसे चिल्लाने तो आई गॉट फ्रस्ट्रेटेड तो मेरे टीममेट बोलने लगा भाई कुछ नहीं होता अपना गेम खेल आराम से फोकस कर जैसे ही हाफ टाइम हुआ तो आई वेंट इन टू द ड्रेसिंग रूम जैसे ही ड्रेसिंग रूम में गया अंदर कोच ऐसे सामने खड़ा था और मैं पीछे बैठा ऐसे कुर्सी में मुंह नीचे करके मतलब कुछ तो बोलेगा कोच मुझे पता था आई हैड द अश्योरिटी दैट ही वुड से मी एनीथिंग वो बोलेगा मुझे कुछ मैं नीचे करके बैठा ऐसे मुंह आगे वो लड़कों को समझा रहा था तू ये नहीं कर रहा तू अटैक नहीं कर रहा तू थोड़ा ये बेकार कर रहा है और मैं कोच के पीछे बैठा हुआ चुपचाप ऐसे नीचे करके सर एकदम से कोच पीछे मुड़ा और एकदम से मेरा गला पकड़ लिया मेरा और यहाँ तक आ गया मेरे मुंह के सामने एकदम से मेरा गला पकड़ के बोला आई हैव टोल्ड यू हाउ मेनी टाइम्स सेवरल टाइम्स इफ इट वुड बी अ गोल वी वुड हैव लॉस्ट द मैच ऐसे ऐसे बोलने लग गया और मैं डर गया मेरे बिल्कुल गला पकड़ लिया और मेरे यहाँ तक आ गया और फिर मेरे को बोला कि तूने वो गलती कैसे कर दी मैं तेरे को कहा था कितनी बार बीच में मत खेल तो मैं कहने लग गया सॉरी कोच ऐसे मैं बहुत डर गया पर व्हेन द सेकंड हाफ स्टार्टेड वी प्लेड तो मेरे टीममेट्स मेरे को मोटिवेट करने लग गए या इट्स गुड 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 नो प्रॉब्लम मेरे टीममेट्स मोटिवेट करने लग गए मेरे को कि नो प्रॉब्लम अच्छा खेलेगा वी प्लेड सेकंड हाफ और वो मैच हम जीते 8-0 एक भी गोल नहीं खाया उस गेम मैंने मतलब जो बॉल आई मैंने सेव किए थोड़े मतलब इतनी बॉल भी नहीं आई बट आई सेव 2-3 ऐसे मैंने 2-3 सेव किए तो उस दिन फिर कोच का भी मूड तो खराब ही था पर फिर मैच के बाद मेरे को बट सबसे ज्यादा मैं उस कोच को ही मानता हूँ बिकॉज ही हैज टॉट मी सो मच और ये है कि उस कोच से मैं बहुत सीखा हूँ और फिर जब मैं सेकेंड ईयर आई लीग खेला सो आई इम्प्रूव्ड अ लॉट बहुत इम्प्रूव कर लिया एंड आई प्लेड 7 मैचेस अभी दिल्ली जोन में खेला था टीम्स थी बाचिंग भूटिया दिल्ली डायनेमोस ये सब के अगेंस्ट खेले थे एंड वी रैंक्ड एट थर्ड पोजीशन हम थर्ड आए थे सो हमें जाना था शिलोंग और शिलोंग हम जा नहीं पाए बिकॉज ऑफ कोविड खत्म हो गया कोविड ने किया और वी डिड नॉट गो टू शिलोंग सो द और मेरे को सुदेवा में सिलेक्शन आई लीग में सिलेक्शन कैसे मिला हम खेलने गए थे पंजाब अगेंस्ट मिनर्वा पंजाब मेरा लास्ट मैच था आई लीग का अगेंस्ट मिनर्वा पंजाब सो आई परफॉर्म वेरी वेल देयर मैंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया और उस दिन था वी लॉस्ट द मैच बट आई परफॉर्म वेरी वेल हम 1-0 हारे मैंने गोल खाया फ्री किक से मैंने गोल खाया बट मैंने अच्छा खेला उस मैच में एंड द ओनर वॉज वॉचिंग दैट गेम मेरे क्लब के ओनर ने वो मैच देख रहा था लाइव तो उस दिन आके मेरे को क्लब ओनर ने बोला कि या आशीष अगर तेरे को हम बड़े आई डिडंट नो दैट सुदेव वाज प्लेइंग आई लीग उसने कहा कि अगर तेरे को हम कोई बड़े लेवल में खिलाए तो कैसा लगेगा तेरे को मैंने कहा सर हाँ अच्छा लगेगा तो कहने लग गया डर तो नहीं लगेगा ना तेरे को डर लगेगा डरेगा मैंने कहा नहीं नहीं सर डरूंगा तो नहीं अच्छा खेलूंगा तो फिर मेरे को कहा यस ओके यू हैव अ सरप्राइज फॉर यू हैव अ सरप्राइज मैंने कहा भाई क्या है फिर आगे जाके बताया कि आई लीग खेलने वाले हैं सुदेवा एंड ओनर भी कहने लग गया या यू आर इन द स्क्वाड सो मैं बहुत खुश हो गया कि आई हैव अचीव्ड इट जैसे एक होता है ना कि भाई मिल चुका है जो चाहिए था पर अब रुकना नहीं है इसके लिए अब तो और मेहनत करनी है डबल आई वॉज इन द हॉस्टल इन द लॉकडाउन घर नहीं आया मैं घर पे मना कर दिया मैं नहीं आ रहा घर इधर ही रहूंगा ट्रेनिंग करूंगा आई विल इम्प्रूव फिर मैं 8 महीने हो गए यहीं हूँ हॉस्टल में ट्रेनिंग कर रहा था और फिर इनको भी लगा ओनर को या ही इज अ वेरी गुड गाय ट्रेनिंग कर रहा है इम्प्रूव कर रहा है अपने आप को तो दे ऑल्सो पुट मी इन द आई लीग स्क्वाड तो मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं आई लीग स्क्वाड में हूँ आई फील वेरी गुड कि सुदेवा के लिए खेल रहा हूँ जब से क्योंकि I started from Sudeva and I want to grow more. तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं सुदेवा से खेल रहा हूँ और
ये है कि अब आगे बढ़ते रहना है, रुकना नहीं है. आई वॉन्ट टू प्ले एट द टॉप लेवल. इट्स मेरे को आई लीग ही नहीं है. आई वॉन्ट टू प्ले आई एस एल. आई वॉन्ट टू बी इन द टॉप लेवल. यही है. हाय आशीष, आई एम जेरिन फ्रॉम साहिबाबाद संजूर पैरिश. सो जैसे कि आपने बताया था कि मतलब प्लेयर बनने के अलावा भी और भी जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं, लाइक अ फिजियो और स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट, तो उनके इनकम सोर्स के बारे में आप कुछ बता सकते हैं? लाइक क्योंकि हमारे फैमिलीज में मोस्टली कन्विंस नहीं रहते कि मतलब हम स्पोर्ट्स के उसमें जाएं और तुम्हें कोई अच्छी इनकम मिलेगी, तो आप उसके बारे में कुछ बता सकते हैं? ये है कि यू कैन अचीव मोर फ्रॉम स्पोर्ट्स. अगर तुम प्रोफेशनल फुटबॉलर नहीं बन पाए, अगर नहीं बन पाए प्रोफेशनल फुटबॉलर, कोई दिक्कत नहीं है. यू कैन बी अ स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट. स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट अगर तुम एक बड़े क्लब के लिए हो और अगर तुम राइट अप कर रहे हो कोई स्पोर्ट्स का, यू गेट अ लॉट ऑफ इनकम. तुम्हें बहुत पैसा मिलता है उसमें. और इफ यू अगर तुम स्पोर्ट्स में जाते हो स्पोर्ट्स मसाजर, और एज अ जैसे वो होता है स्पोर्ट्स जो फिजियोथेरेपिस्ट, हाँ फिजियोथेरेपिस्ट में अगर तुम जाते हो बहुत स्कोप है. क्योंकि फिजियो में बहुत, अगर अच्छे क्लब में जाओगे, इफ यू आर अ फिजियो एंड यू जॉइन अ गुड क्लब, गुड आईएसएल क्लब और आई लीग क्लब, यू विल हैव मोर इनकम. बहुत पैसा मिलेगा अकॉर्डिंग टू योर, जैसे तुम जितना सीख पाते हो, जितना तुम कैपेबल हो. इफ यू लर्न क्वाइट गुड यू विल गेट अ गुड इनकम. तो ये है कि सबसे मेन फोकस है प्रोफेशनल फुटबॉलर. इफ यू हैव दैट ड्रीम परस्यू दैट. बट अब कुछ सबके घर वाले एक जैसे नहीं होते और एवरीबडी इज नॉट द सेम. को हाँ कोई कुछ और बोलेगा, कोई कुछ और बोलेगा. तुम्हें अपना डिसीजन लेना है भाई, तुम्हें ही है, तुम्हें करना है वो लोग सबको. घर वाले आते हैं एक टाइम पे, पर यू हैव टू कन्विंस देम और उनको बताना पड़ेगा. तुम्हें उनको नॉलेज देनी पड़ेगी. You have to provide them education about the sports events. जैसे sports के बारे में तो sports से ये भी opportunities हैं, क्योंकि उनको पता नहीं है, इसलिए वो बोलते हैं कि हाँ नहीं हो पाएगा बेटे कुछ, क्या करेगा बता. Football 2 महीने तक खेलेगा, 3 महीने तक खेलेगा बस, उसके बाद तो आ ही जाएगा वापस. ये नहीं है, पता है भाई बहुत opportunities हैं. जैसे मैं बोल physio तो ये सब अपॉर्चुनिटीज है. तो तेरे को यू हैव टू मेक देम अंडरस्टैंड, यू हैव टू शो देम द बिगर पिक्चर. जैसे फुटबॉल के बारे में तेरे को बताना पड़ेगा. यू हैव टू टेल देम अबाउट द मॉडर्न वर्ल्ड फुटबॉल के बारे में भी, कि व्हाट इज कि क्या परस्यू कर सकता है इससे, क्या करियर हो सकता है इससे, तो उनको बताना पड़ेगा. तो आई थिंक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है स्पोर्ट्स से. यू हैव द गुड अपॉर्चुनिटी फ्रॉम स्पोर्ट्स. तुम अपना बहुत अच्छा करियर बना सकते हो. तो वही है, but just you have to convince your parents, just you have to tell them about this level, tell them about football. Yeah. Yeah. Thank you. Thank you. Come. Hello, Mr. Ashish. Hello. Congratulations on making it to the I-League squad. Thank you. And I am in awe with your passion towards football. Like you said, football is your shelter, football is your home, football is your food, football is your everything. I'm sure like many of some of the viewers who are watching would be inspired by those words. By the way, just like you, I am also a goalkeeper. Not at your level, but chota sa. Like I play for my church. Yeah, and that's it. I play for my church and I played for my school team. Uske aage, like, we don't know what to do. So if you have like any words, like how could you guide the children coming up? Like me se bhi jo chote hai, if you could, like aapne pehle hi bol diya ki kya karna hai, but if you could just sum up ki kya kar sakte ho right decision karne ke liye, football ke liye, like to have an opportunity. तुम भी एक गोलकीपर हो, मैं भी एक गोलकीपर हूँ. एक गोलकीपर गोलकीपर को ही समझ सकता है. अब मैंने गोल खाया भाई, बंदे तो बोलेंगे अबे यार क्या है तू भाई गोल खा गया. तेरे को भी होता होगा, यू आल्सो वुड फील दैट. इफ यू कंसीडर गोल, या इफ यू कंसीडर अ गोल
तो तेरे स्ट्राइकर भी मुड़ेंगे, पीछे डिफेंडर्स भी मुड़ेंगे और बोलेंगे भाई क्या है, इजी सेव था भाई, बट यू नो दैट्स अ गुड शॉट, यू कैन नॉट सेव दैट, नहीं कर सकता भाई सेव, ओनली अ गोलकीपर कैन अंडरस्टैंड. तो ये है, और ये नहीं है कि तू एक, यू आर अ स्मॉल गोलकीपर, छोटा है, यू आर नॉट विजिबल इनफ, मतलब तेरे को वो प्लेटफॉर्म नहीं मिला, यू डिडंट गेट दैट प्लेटफॉर्म, अंडरस्टैंड. सो तुम्हें इफ यू गेट द प्लेटफॉर्म, मैं भी एक छोटा सा गोलकीपर था, मैंने कौन सा सोचा था भाई, मैं तो मिडफील्ड खेलता था, मैंने कौन सा सोचा था यार मैं गोलकीपर बनूंगा और सुदेवा एफसी से आई लीग खेलूंगा. आई लीग तो भाई कभी सोची नहीं थी, आई लीग तो बस देखता था और मजे लेता था, वाह भाई मस्त है, कभी सोचा ही नहीं आई लीग में आ जाऊंगा, आई विल बी इन द स्क्वाड. तो यही है कि तुम, हम जो अभी अपकमिंग फुटबॉलर्स हैं और जो अपकमिंग गोलकीपर्स बनना चाहते हैं, जो परस्यू करना चाहते हैं ये ड्रीम, उनको मैं कहना चाहूँगा कि अच्छा डिसीजन लेना बहुत ज़रूरी है, और अपने अपने करियर की तरफ फोकस करना बहुत ज़रूरी है. जैसे यू हैव टू गेट वर्किंग ऑन इट, ये नहीं है कि भाई थोड़ा कर लिया आगे प्रोफेशनल लेवल तक फिर छोड़ दिया, ऐसा नहीं है. फेलियर्स भी आएंगे बीच में, बहुत स्ट्रगल्स भी आएंगे कि भाई तुम्हें कुछ मिलेगा नहीं, जैसे तुम्हारे पास जूते नहीं होंगे खेलने के लिए, मेरे पास तो जूते भी नहीं थे खेलने के लिए, बहुत मुश्किल से घर वालों से बोलता था मम्मी ये वाले जला दो वो वाले जला दो, बहुत मुश्किल से बोलता था, पर अब मेरे क्लब वाले मेरे को खरीद के दे रहे जूते, अब आई डोंट हैव टू वरी फॉर एनीथिंग. तो यही है, इफ़ यू गेट स्टार्टेड विद योर करियर, सो डोंट स्टॉप अंटिल इट्स अचीव, जब तक तुम वो अचीव ना करो तब तक छोड़ो मत उस करियर को, उसमें कुछ और करने की कोशिश करो. इफ़ यू डोंट अचीव एज अ प्रोफेशनल फुटबॉलर, गो एज अ स्पोर्ट्स फिजियो, गो एज अ स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट, लाइक दिस यू हैव मेनी मोर ऑप्शन लाइक स्पोर्ट्स टीचर, यू कैन बी इन द स्कूल, यू कैन गाइड चिल्ड्रन, लाइक तुम ही बन गए टीचर, यू कैन गाइड योर चिल्ड्रन, जो तुम्हारे तुमने फेस किया स्ट्रगल्स वो तुम गाइड कर सकते हो बच्चों को, वो तुम बता सकते हो, तो उनसे भी वो सीखेंगे. जैसे मैं जितने स्ट्रगल्स फेस किए वो मैं तुम्हें बता दिया, जैसे मैंने अपना एक्सपीरियंस बताया लाइफ का, तो यू हैव यू कैन लर्न फ्रॉम इट. और मैं भी तुम्हारे जैसे दिल्ली का ही हूँ, मैं भी कोई बाहर का नहीं हूँ, मैं भी दिल्ली का ही हूँ, तो मुझे पता है क्या चलता है दिल्ली में, क्या मतलब कितने स्ट्रगल्स होती हैं, क्योंकि दिल्ली में भाई नाम कमाना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है और कोई पूछता ही नहीं है, जब तक तुम अचीव नहीं करोगे तब तक तो कोई पूछता ही नहीं भाई कौन है तू, अच्छा क्लब में खेलता है, ठीक है भाई क्लब में खेलता है, यही है. तो फिर मैं जो अपकमिंग फुटबॉलर्स हैं मैं उनको ये बोलना चाहूँगा कि जो तुम सेलेक्ट करोगे चूज इट वाइसली एंड डोंट स्टॉप फॉर इट, जब तक अचीव ना करो डोंट स्टॉप, जब तक तुम अपना फुटबॉल प्रोफेशनल फुटबॉल जब तक अगर नहीं बन पाए तो डोंट स्टॉप इट, जैसे वर्क हार्ड एवरी डे प्रोग्रेस, सो वर्क हार्ड फॉर इट. तो इतना ही मैं बोलना चाहूंगा, थैंक यू, वेलकम. हेलो, हेलो, हाँ दिस करंट ऑनी. हाँ तो आपने कहा अभी दिल्ली में जो भी आप दिल्ली से ही बड़े हुए हो, मीन दिल्ली के ग्रासरूट से बड़े हुए हो, सो लाइक आपको क्या लगता है कि इधर और फॉरेन में जहाँ थोड़ा और मतलब एडवांस है ग्रासरूट लेवल में, क्या क्या फुटबॉल के जो भी ट्रेनिंग है और एकेडमीज है, तो क्या डिफरेंस लगता है आपको इधर और अब्रॉड कंट्री, यूरोप फॉर एग्जाम्पल? इधर है फर्क, जैसे इधर और फॉरेन कंट्रीज में तो बहुत फर्क है, जैसे हम पास करते हैं और वो लोग जैसे पास करते हैं वो भी हमारा क्वालिटी नहीं है. इंडिया वालों का पास भी ऐसे जाता है टप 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 करके, और बाहर वालों का तो दे हैव, मतलब मेरे को ऐसा लगता है जब मैं फुटबॉल वॉच करता हूँ प्रीमियर लीग ला लीगा और आई वॉच समथिंग आई वॉच द गेम्स, तो मुझे ऐसा लगता है कि वन मिनट सम इंटरप्शन है, सॉरी. तो मेरे को लगता है कि अब्रॉड में ऐसा है दे आर परफेक्ट ऑन द बेसिक्स, उनके बेसिक्स बहुत परफेक्ट है, दे हैव लर्न्ड द लिटिल स्टेप्स, जैसे दे हैव उन्होंने अपने पासिंग पे ही काम किया है,
हम तो भाई दो दिन पास पे काम करते हैं, चल भाई अगले दिन शूट मारेंगे, हाँ भाई अगले दिन ये मारेंगे, अगले दिन ये करेंगे. दे वर्कड ऑन देयर पासेस लाइक फॉर इयर्स एंड इयर्स, इयर्स एंड इयर्स दे वर्कड ऑन देयर पासेस, दे वर्कड ऑन देयर स्मॉल स्मॉल एस्पेक्ट्स, छोटे छोटे चीजों पे काम किया. तो फुटबॉल यही है, छोटी चीजों पे काम करना है बस भाई, पास ही तो करना है. इफ यू नो हाउ टू पास, इफ यू नो हाउ टू शूट, अगर तुम्हारे बेसिक्स क्लियर है, यू आर प्लेइंग एट अ गुड लेवल, तुम्हें कोई भी सिलेक्ट करेगा आराम से. यू डोंट हैव टू बी दैट एक्स्ट्राऑर्डिनरी. ये नहीं है कि भाई तुम्हें एक ही चीज आती है, पास तुमसे हो नहीं रहा, बस तुम शूटे मारते हो, शूटे मारते हो, शूटे. यू हैव टू बी बेसिक, मतलब बहुत स्पेसिफिक, छोटी छोटी चीजों पे काम करो. वर्क ऑन योर लाइक वर्क ऑन योर स्मॉल एस्पेक्ट्स, वर्क ऑन योर फिजिकलिटी, छोटी छोटी, जैसे फिजिकल बॉडी इट्स वेरी इंपॉर्टेंट इन मॉडर्न फुटबॉल. भाई बॉडी तो चाहिए, अगर फिजिकली फिट नहीं होंगे तो भाई कोई चांस नहीं है. इन इंडियन फुटबॉल देयर इज नो चांस. एक टाइम तक तुम रह सकते हो टॉप पे, बट आफ्टर दैट आई डोंट थिंक दैट एनी क्लब विल ट्राई टू टेक यू बिकॉज ऑफ फिजिकल कॉन्टैक्ट. थैंक यू भैया. So hi Ashish, I just wanted to ask, what is your immediate goal? Are you looking out to represent the national team and play alongside Sunil Chhetri? Hello. Main, I want to play for them. I want to play for my hometown, Kerala Blasters. Okay. और सुनील छेत्री के बिसाइड तो खेलना ही है. ये तो मेरा ड्रीम है सबसे बड़ा. But I do, ऐसा नहीं है कि अभी मैंने स्टार्ट किया है तो I cannot reach that level. Yeah, nothing. क्या पता मैं वो level पहुंच जाऊं. Yeah, because अगर सुनील छेत्री जब तक रिटायर हो गया, जब तक मैं आ गया, तो पैसा नहीं है, पर मेरे को है कि सुनील छेत्री के साथ खेलना है, because he is the best in India. So I want to play against him. और इंडियन टीम को रिप्रेजेंट करना है मुझे एक बार ही. I want to represent my country. Yeah, all the best for that. So I am, yeah, thank you. So I am looking for it. Okay. Yeah. Thank you. Hello. My name is Josh Thomas. Josh, a little more louder. Josh, your voice is so feeble. Yeah. So make it louder. I am Josh. My question is, what is the best suitable age to identify the capability of a child in a particular sport or game? Yeah, as this question is good. ऐसा है कि ऐसा कोई age नहीं है. There's no specific age. Identify yourself. Identify your. जैसे identify करना कि तुम professional footballer बन सकते हो या नहीं. ऐसा कोई age नहीं है. But if you start from grassroots, जैसे बचपन से start करोगे, if you play from the so I think ऐसा कोई एज नहीं है. आई डोंट थिंक इट्स देयर इज एनी एज, बट अच्छा है अगर तुम बचपन से स्टार्ट करोगे, इट्स वेरी गुड. वो बहुत अच्छा है. थैंक यू. Okay. Anyway, this session was wonderfully good, and as
Ashish was speaking, the passion, and it is truly, the passion and dedication you are showing, because you understood the value of football, even at a younger age. No, that is a realization. That is not just a so-called play or fascination, but it is really understanding of your skills. Anyway, that was great. And yeah, you were repeating, I want to stay in football. I want to live in football. I want to food football. No, that is really, we understand. You have that spirit, passion, and so-called everything inbuilt in you to be a great footballer. We salute your this not just emotional passion, but your dedication, your life for football. Anyway, we are all with you and congratulating you. That conviction which you have developed all through your life, because this football is the God-given blessing for you. And we salute you. Also, we want you to be, no doubt, in the highest, so-called topest, top levels. And we all pray for you. Anyway, the words you were communicating, the confidence, the power was amazing. No doubt. And for every question, you were providing us with a wonderful new areas. Anyway, thanks. Now we have our Ebin George from Kaji Parish to give a small word of thanks. So I invite Ebin George. Thank you, Acha. I think it was a great session overall. We understood a lot of things. Talking on a very personal perspective, if you look at our parish, the people who are attending here, all of us have been associated with sports with some point or the other in their lives. If you look at Denson, he's a state level athlete. We have, like Brian said, he is our, church goalkeeper as well. He was also the best goalkeeper in many tournaments that we played. Then we have myself as well. I've been playing a lot of football as well. Tejas also. So I think we as a youth in our parish are a very sports oriented youth, and we are very, very focused on playing football, not just on a like just for fun, but for, you know, at least on a semi-professional level. But we feel very proud that we have somebody from our Sirumalabar community who's gone out there and proved his medal in professional football. So I think it was a great experience, the aspects of sports and the various possibilities that you discussed with us. It was great, Ashish. So on behalf of everyone, I would like to express my sincere gratitude to you. And thank you for enlightening us with your words of wisdom and taking out time from your busy schedule. Hope you achieve greater heights in your career and make us all proud. Thank you, Ashish, once again. Welcome. Right, then we move on to give us this experience, this session. I think our parish priest, Reverend Dr. Benny Palati, he's been one of the guiding light to us as well as individuals, and to make this session here possible. I think it's his tireless efforts. Acha, we would like to thank you from the bottom of our hearts to, allowing us to be here, gather here, and, learn more about the sport. So thank you for giving us this opportunity. Finally, a huge thank you to each one of our participants. Guys, this session wouldn't have been possible without you. So I would thank you, each and every one of you, for coming out here today and asking your queries to our expert. And I hope this was a good experience for each one of you. Overall, it was a great experience. Kudos, cheers to each one of you. And I wish everybody has a good day. Thank you. Yeah. Okay. What do you want? Thank you. Okay, Ashish. Anyway, our youngsters from both Sahibabad St. Jude Parish and Kalkaji St. Joseph Parish, they joined. They found time to think about and to even evaluate their own personal life to raise some questions. And Ashish, you are really wonderful. I mean, what I tell, it is not just play, but you are inbuilt for football by God. And that is what, it is not you or your family, but God has built you for football, because that is there in your words.
that is there in your observation and in everything, whatever you have told, like an expert, very scholarly person you are sharing with us. Anyway, thanks a lot. So in the name of all these youngsters, both from Sahibabad and Kalkaji, these youngsters, and also in the name of our parishioners, we thank you and pray for you to be so-called, be in the national and also even better, higher in the national level. Yes, there is. All the best. Thanks a lot. Yeah, I want to say one word before leaving it. Yeah, for everyone who has joined us, I want to say that work hard, never give up, never give up on your dreams. Work hard. And if you want to message me, I am always free on WhatsApp. If you want to message me personally, if you want to talk to me, no problem. I will be always be there. And lastly, I would thank Almighty that I got a chance to talk with you. And I would, everything up is that God keeps us safe, who decides our future, who makes us stronger. So I would just say that never give up on your dreams. Always be moving and always be hardworking. Always be the best version of yourself. Always be the best. And believe in yourself. Believe is the main. So believe in yourself that you can do it. And if you want to talk to me, no problem. I will be always be there. So you can talk to me. So, okay. Thank you. Okay. Thank you, Ashish. And also, Ibin and Ajay from Sahibabad. They both coordinated these youngsters. So thanks to them too. So all the prayers and thank you. Okay. Yeah. So we stop. Okay. Thank you. Thank you. Bye-bye. Take care. Bye, guys. Thank you. Bye-bye.